आज मैं बात कर रहा हूँ छींकने के लिए। छींकनी तय्यबी कंपनी का वो प्रोडक्ट है। सर्दी हो, गर्मी हो, जुकाम हो, नज़ला हो, किसी भी मौसम में आपको अगर इस तरह की कोई भी दिक्कत है, सर्दी जुकाम और सर्द के दर्द के लिए दिन में आप 3 से 4 बार उपयोग कर सकते हैं। किसका? छींकनी का। छींकनी वो प्रोडक्ट है जो सर्दी जुकाम नज़ले के बहुत ज़्यादा लाभदायक है। आप इसका सेवन और इसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं वो आपको लॉन्ग वीडियो में बता दिया जाएगा। थैंक यू।